अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यावर अख्तर और आप देख रहे हैं डॉक्टर ऑटो इंडिया। ये है रेनॉल्ट डस्टर। इसका एसी का फ़ैन ऑन करने से एक नॉइज़ हो रहा है। ये देखिए इग्निशन दिए है, ये देखिए एसी ऑन होने से ये जो नॉइज़ है ये ब्लोअर मोटर का है इसका। ये देखिए ब्लोअर बंद कर दिए, नॉइज़ कर रहा। ये ब्लोअर का है, इसका ब्लोअर खोलेंगे और ये इसका एसी फ़िल्टर का लोकेशन यहाँ है। ये देखिए एसी फ़िल्टर खोले है, काफ़ी ज़्यादा ही गंदा है। इसका ब्लोअर का लोकेशन यहाँ है। ये जाली को खोलेंगे, ये स्क्रू है एक तो, इसको खोल के और ये स्क्रू अंदर में, ये देखिए यहाँ पे ये दो स्क्रू खोलेंगे। दोनों स्क्रू खोलिए, ये जाली खोल दिए। ये है इसका ब्लोअर। ये देखिए ब्लोअर में काफ़ी कचड़ा है, बहुत कुछ दिया हुआ है ब्लोअर में। ये सब क्लीन करेंगे तो आवाज़ चले जानी चाहिए। मोटर में जो आवाज़ है ब्लोअर ऑन करने से जो हो रहा है वो चल जाएगा। यहाँ तो बहुत ही साफ है इसका, ये करके हाथ डालना है। ये देखिए देखिए पूरा कचरा है, पूरा कचरा भरा हुआ है ब्लोअर में, दिखा नहीं सकते उतना, इसमें बहुत कम है। ये देखिए ये सब चीज़ों की वजह से ब्लोअर में आवाज़ ज़्यादा था। देखिए ये प्लास्टिक से जितना गंदा था सब निकाल दिए है। इसको अच्छे से हवा मार देंगे एयर गन से और क्लीन करके वापस सब लगा के रेडी कर देंगे। ये रहा ब्लोअर से निकला हुआ कचड़ा, जैसे कि देख सकते हैं यही सब है जो ब्लोअर में नॉइज़ कर रहा था, जिसकी वजह से ब्लोअर नॉइज़ हो रहा था। तो ये सब निकाल दिए, ब्लोअर नॉइज़ ख़त्म हो चुका है। अब एसी में कोई नॉइज़ नहीं होगा। ये देखिए इग्निशन ऑन किए, इग्निशन ऑन। पूरा ब्लोअर से जितना गंदा था सब गंदा निकल गया थे। जैसे कि शुरुआत में इसे स्टार्ट किए हम, तो उसी आप लोग सुने होंगे, देखे होंगे कि बहुत सारा झूला का ये आया था, तो सब ख़त्म हो गया। ये 4 नंबर में कर दिए है, कोई और नॉइज़ नहीं है, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।